Welcome to the next episode of the video series Note to the Graduating Batch. In case you haven't watched the previous video, I would urge you to go and watch that first because काफी ज़्यादा references हैं जो कि पिछली वीडियो से continue होके आगे आते आ रहे हैं. सबसे different बात ये होती है कि जाहिर सी बात है job culture भी mostly let's say 8 to 5 या 9 to 5 होता है. University time भी आपका 9 to 5 होता है. The only difference comes कि university में आपके दोस्त होते हैं और उनके साथ आप collectively काम कर रहे होते हो. Practical life में you are more or less doing the same but without your friends and without the support of your friends mentally or physically. Plus आपकी responsibilities बढ़ जाती हैं. You start to understand कि if you are earning या आप कमा के घर आ रहे हैं even for yourself or your family even if they don't need it, एक बहुत डिफरेंट सी फीलिंग होती है. It's hard to put it into words, but it's more like every penny that your parents have spent on you, it starts to make sense and you start to understand कि कमाना एक्चुअली में इतना आसान नहीं है जितना लगता है. लोग कहते हैं कि it's easy to earn. हाँ it is, but जितनी hard work और effort आपने put in करनी है that too needs to be considered. Secondly, क्योंकि एकदम से आप अपने दोस्तों से बहुत ज़्यादा दूर हो जाते हैं और यूनिवर्सिटी लाइफ में आपके एज मेट्स बहुत होते हैं तो यू गेट टू इंटरेक्ट विद देम. उनका माइंड सेट ज़रूर पता चल रहा होता है. जब आप प्रोफेशनल लाइफ में आते हैं थिंग्स गेट वेरी कॉम्प्लिकेटेड एट टाइम्स एंड इट्स ऑन यू टू कीप इट सिंपल एंड ऑल. फॉर एग्जाम्पल ई मेल टाइप कर रहे होते हैं सम ऑफ द टाइम्स वी आर मोर फोकस्ड ऑन कि कितनी वेल आर्टिकुलेटेड ई मेल होगी या सैल्यूटेशन लिखी है या प्रॉपरली ड्रेस है कोई इनफॉर्मल तरीके से नहीं कर रहा एंड वी फॉरगेट टू सेंड अटैचमेंट्स अलॉन्ग विद द मेल. वी टेंड टू कॉम्प्लिकेटेड लिटिल थिंग्स एज वेल बट देन अगेन दीज आर द थिंग्स जो कि आप करके ही सीखते हो. सेकेंडली गिव योर सेल्फ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट और रूम फॉर एरर. वी आर नॉट परफेक्ट ह्यूमन बींग्स. येस इफ यू आर ग्रेजुएटिंग फ्रॉम अ रिनाउंड इंस्टीट्यूट people do expect ki you would perform exceptionally well but that exceptionally well does not mean at all ki aap galtiyan nahi karoge. You will make mistakes, you are bound to make mistakes, but ek cheez jo aapke control mein hai is ki aap un galtiyon se kitna seekh ke aur apne aap ko develop karte ho and you progress perform better the next time. apne aap ko adapt karna dynamic rakhna in terms of growing out as a person professionally and personally is very important. अच्छा वन मोर थिंग दैट आई थिंक एवरी वन नीड्स टू बी वेरी ओपन अबाउट इज वंस यू आर ग्रेजुएटिंग इफ यू आर हैविंग द मैंने जॉब करनी है माइंड सेट एंड यू रियली वॉन्ट टू वर्क इन अ वेरी गुड प्लेस और अ मल्टी नेशनल हाई रिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन चांसेज आर मे बी यू वॉन्ट फाइंड द आइडियल जॉब यू वॉन्ट इन योर होम सिटी. लाइक आई विल बी रियली ऑनेस्ट कि कराची या लाहौर में जितनी मेजर जॉब्स हैं शायद इस्लामाबाद और उसमें इतनी नहीं है. आई एम नॉट सेइंग कि है ही नहीं. I'm talking about the number of those jobs. There are even jobs in remote cities. For example, British American Tobacco ka ek plant hai Kora Khatak mein. Aapko kabhi subah bhi nahi hoga. That's basically near Nowshera. PMI Philip Morris International ka ek plant Sahiwal mein. Unilever ka ek plant Rahimyar Khan mein. So zaruri nahi hai ki aapko big cities mein hi job mile. Ho sakta hai choti cities mein bhi mil jaye. There are chances ki aapko even hometown mein rehte hue mil jaye. For example, during my first half of the management training program I was living at my home और मैं घर से travel करके पिंडी जा रहा था. But now since I've moved to Lahore, things are very different. अच्छा एक तो फिर आप अपनी expectations reality की basis पे build करें ना और उसके बाद we'll cater the pandemic or the viral disease that's going on. सबसे पहले तो क्योंकि we expect graduate हो गए हैं foreign job लग जाएगी cut it out. It took me 4 months I told you guys. I also have a friend जिसकी तकरीबन 6 से 7 महीने लगे जॉब लगते हुए एंड जी पी ए वॉज एक्सेलेंट. सो जी पी ए अगर आपको बहुत अच्छा है इट डजेंट ऑलवेज नेसेसरीली मीन कि आपको जॉब मिल जाएगी बट एट अदर हैंड चांसेज आर आपको शायद लग भी जाए. एंड इवन इफ यू हैव अ वेरी लो जी पी ए इट डजेंट मैटर. आपकी अगर जॉब लगनी है तो आपकी लग जाएगी जॉब. इट्स प्योरली डिपेंडेड ऑन लक एंड अ नंबर ऑफ फैक्टर्स विच इंक्लूड स्किल एंड टेक्निकल नॉलेज एंड ओवरऑल नॉलेज एज वेल. सो इफ अगर आपका जी पी ए कम भी है इट डजेंट मैटर इफ़ यू नो द कॉन्सेप्ट और नो द थिंग दैट यू आर अप्लाइंग फॉर एंड कैन कन्विंस द अदर पर्सन दैट यू आर द राइट फिट फॉर इट. क्यों नहीं वाई वॉन्ट दे हायर यू. हाँ ये है कि कुछ जगहों पर थोड़ा बहुत जी पी ए कट ऑफ होता है बट दैट्स ओनली फॉर द इनिशियल स्टेजेस और बहुत कम सेलेक्टेड जगह हैं. आई डोंट रिमेंबर मोस्ट ऑफ द प्लेसेज आस्किंग फॉर माई जी पी ए जहाँ पर मैंने अप्लाई किया था. Thank you very much for watching this video guys. If you want to see the next video of this video series, the link is in the description and also you can watch the next part by clicking this video title here.